वो कौन सा परिंदा है जिसकी वजह से एक कौम मुसलमान हुई थी? दुरुस्त जवाब है हुदहुद। हुदहुद के सबब ईमान लाने वाली कौम सबा थी। हुदहुद ने जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को खबर दी कि कौम सबा सूरज की इबादत करती है, तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इस खबर की तस्दीक के बाद मलका बिल्किस को अल्लाह की तरफ दावत दी। हक वाज़ेह होने पर मलका बिल्किस ने अपनी कौम समेत अल्लाह वहदहु ला शरीक पर ईमान कबूल कर लिया।